भाई अभी हमारे सामने है देखो भाई, MG देखो के सुपर लग्जरी क्या गाड़ी स्पोर्ट्स है। सेडान कार, जो कि हम इंडियंस का सेडान के लिए प्यार खत्म हो रहा है उसे वापस से जिंदा कर देगी। क्या गाड़ी 19 है। इंचेस के अलॉय व्हील मिलते हैं। गाड़ी का इंटीरियर देखो भाई, स्पोर्ट बकेट सीट, स्टीयरिंग व्हील पर बटन मिलता है स्पोर्ट मोड को इनेबल करने के लिए। इसके अलावा रियर प्रोफाइल तो बहुत ही ज्यादा कमाल की है भाई। 4 फंक्शनल एग्जॉस्ट टिप मिलती है और रियर से लुक देखो एक बार, कितना ज्यादा स्पोर्टी लुक यहाँ पर मिला है। ओक्टाविया RS के लुक्स तो इसके सामने भाई कुछ भी नहीं है, और प्राइस भी इसकी उससे बहुत ज्यादा कम रहने वाली है। मात्र 20 से 25 लाख रुपए प्राइस कॉस्ट करेगी। इसमें एक्टिव स्पॉइलर मिलता है पोस्ट पैनोरामा की तरह जो कि दिया गया है स्लोपी रूफ लाइन के साथ में। भाई गाड़ी की लेंथ देखो एक बार कितनी ज्यादा कमाल की है। 2 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन के साथ में आएगी। 261 bhp 405 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल